मार मार ये मार मार मार। व्हाट्सअप गाइस, आपका भाई आप लोग के लिए एक और जहरीला एक नंबर प्रैंक लाया। आज लात घुसे बचने वाले भाई साहब, रैपट भी बजेंगे आज। आपका भाई आज क्या करेगा, खर्राटे लेगा एक नंबर के, और उसी खर्राटे लेते लेते नींद में लात भी मार देगा, चाटे भी मार देगा। ठीक है, तो देखते क्या रिएक्शन निकल के आता है उसका। 12:30 बज रहा है, अभी मैं एडिटिंग करके जस्ट फ्री हुआ था, तो मेरे का खुराफात आई है मेरे दिमाग में, और वो तो सो गई। हमने आज वेब सीरीज देखी आज भाई, पिल, क्या गजब है। जियो सिनेमा पे आई है, तो अब देखना है रितेश देशमुख ने भाई साहब क्या एक्टिंग करी और क्या स्क्रिप्ट है उसकी। तो भैया आज किल साथ देना, आज फिर से अब से ऐसी प्रैंक लाया करें जिसमें किल साथ हो। और भाई देखो, मैं प्लान कर रहा हूँ कि गेमिंग भी चालू कर दूँ इसी गेम पे लाइव स्ट्रीम, तो आप लोग कहेंगे तो बताना। और गेम्स भी आप सजेस्ट कर सकते हो। बाकी प्रैंक आइडियाज अगर आप देना चाहते हो जहरीले, तो आप कमेंट करके बता सकते हो, और ज़्यादा बढ़िया रहेगा आप इंस्टाग्राम पे भेज देना। A few moments later. सिर में दर्द हो रहा है, आराम से हो जा। सो जा सो जा सो जा। पागल ऐसे क्या कर रहा है, पानी पी ले। गैस पर भी उठा दिया, मेरे सिर में दर्द हो रहा है, बोल के सोई थी मैं। पता नहीं कुछ अटक गया यार गले में, पता नहीं। वो भी उठा दिया सोता सोता, मेरे सिर में दर्द हो रहा है इतनी तेज। सो जा। लाइट कम कर दे, ये बंद ही कर दे। अरे पानी छोड़ना। अरे अभी उठूंगा मैं, एडिटिंग रह रही मेरी एक वीडियो की, थोड़ी देर सो रहा हूँ। बाहर जाके कर ले। क्यों, बिल्कुल क्या है? मेरी कमर सहला दियो एक बार, कमर सहला दे। और पी ले, ठंडा पानी है। बस उधर हो जा, बिल्कुल इधर गिर जाऊं क्या मैं इधर? वो क्यों कर्नाटक ले रहे थे, तेज तेज पागल हो गए क्या? नाक बंद कर ली। क्या हो गया? कराटे ले रहा है तू आज बहुत तेज तेज। थकावट की वजह से हो सकता है। पागल हो रहा है क्या तू? मेरे को इरिटेट कर रहा है नींद में। क्या हो गया? इतनी तेज लात मारी है कमर में। मैंने कब मार दी लात यार? ये देख के तो सोचे को कम से कम। तू सपने ले रही होगी, मैं क्यों मारूंगा तेरे लात यार? पागल पागल हो रहा है क्या? मैं क्यों मारूंगा तेरे लात? पकड़ पकड़ पकड़, मार मार इसको, मार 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 ये मार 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 मार
थी। बाहर से किस वजह से तेज लगी है मेरे, और जो कुछ सोया पागल वागल हो गया कि नींद में आज। देखता है ना 24 घंटे फालतू की फिल्में, फिर डर से सपने में था मैं यार। नीचे जाके पड़ी हूँ मैं, सपने में था मैं, मुंह भी नहीं धोया, इतनी गहरी नींद आ रही थी मेरे को। पैसे लेके भागा था कोई, पकड़ लिया था उसको हमने। फिर ऐसे पैसे लेके भागा, तूने पेट में और मार दिया। क्या है, क्या है, क्या है? मेरे को नींद आ रही है बहुत तेज यार। उठ के पानी पी ले, बाहर सो जा। कौन सी ऐसी गहरी नींद है जो खर्राटे बंद नहीं हो रहे? सोया नहीं था मैं, मजे लेता तेरे। कैसा लगा? तेरे को मैं बोल के गई, तेरा दिमाग खराब है क्या? मैं वो नींद तो आ रही थी, लेकिन मैंने कहा प्रैंक भी करना है भैया, कर दिया प्रैंक। तेज देखो लगी नींद क्या? में मत इरिटेट किया कर, 10 बार बोला है मैंने। तेरे को लात तेज लगी? बहुत तेज लगी, मैं नीचे जाके गिरी हूँ। वो तो मेरे को पता ही है, मेरी इंटेंशन ही वही थी। बेड इतनी तेज यहाँ पे गड़ा है एकदम से। मैं तो इधर मारे गिला, तू उधर कैसे गड़ गया? हट जा दिमाग, प्लीज मत कर, लाइट बंद कर दे और मत कर इरिटेट मेरे को। मैं खर्राटे तो रियल थे, खर्राटे रियल लग रहे थे मेरे। मेरे को मत इरिटेट कर, मेरे को सो लेने, तूने गैस पर भी उठा दिया है। अरे मेरी, अच्छा लाइट एक वीडियो रह रही है एडिट करनी। क्या करूँ तो मैं? तो तब तक तू जग जा, बकवास मत कर, हट जा। एक वीडियो के लिए जग जा, बस 10 मेरा मिनट का काम मत रह दिमाग गया। खराब कर, मैं सुबह उठूंगी नहीं 11 बजे से पहले, सोच लियो, बना लियो अपने आप रिएक्शन। ओह सुबह ठीक है, लाइट ऑफ कर दे और ये तू खुद कर ले जा। अच्छा कर रहा हूँ, चल सो जा, सो जा, सो जा, सो जा, सो जा, सो जा। मत कर। ठीक है सर।